नौगामा सादात तहसील परिसर में आज आपदा मित्रों को प्रशिक्षण दिया गया। इस दौरान भूकंप एवं अग्नि सुरक्षा के प्रति जागरूक किया गया। तहसील परिसर में आयोजित कार्यक्रम के दौरान आपदा जोखिम को कम करने के उपाय भी बताए गए। इस दौरान आपदा मित्र योगेंद्र कुमार ने कार्यक्रम के दौरान अचानक कोई आपदा आती है तो उससे बचने के उपाय भी बताए। अधिकारी जो होते हैं उनके निर्देशों का पालन करना चाहिए। बाढ़ में सबसे पहले जब भी बाढ़ आती है तो 14 पशु होते हैं।